तो दोस्तों, तो हमारा जो ईपीएफओ की तरफ से जो एग्ज़ाम कराए गए थे हमारे स्टेनोग्राफर ग्रुप सी और हमारा एसएससी का एग्ज़ाम कराया गया था। तो उसका जो टाइपिंग टेस्ट है, स्किल टेस्ट डेट आउट हो चुकी है। तो बाकी आप लोग देख लीजिएगा, बहुत जल्दी स्किल टेस्ट होगा उसका। 18-19 नवंबर को लगा हुआ है। ये देखिए 18-19 नवंबर को लगा हुआ है और ये आपकी 100% ऑफिशियल अपडेट है। ये 2 नवंबर आज की अपडेट है। तो हम आपको इसके बारे में एक एक डिटेल बताएंगे और टाइपिंग से रिलेटेड सारे जो भी आपके डाउट हैं, बैक स्पेस से रिलेटेड या फिर के पैराग्राफ या कोई भी डाउट है तो सारे आपके इसमें क्लियर करेंगे। और बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और लाइक करिएगा ज़रूर वीडियो, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए कि सभी को जानकारी मिल सके। और इसमें हम एसएससी ईपीएफओ एसएससी और स्टेनोग्राफर ग्रुप सी दोनों के स्किल टेस्ट के रिलेटेड बात करेंगे। तो दोनों ही लोग इसमें एंड तक देखें। इसके अलावा आपको दूसरा वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बाकी आपको नोटिफिकेशन ये डाउनलोड करना है तो आप मेरे टेलीग्राम में जुड़ जाइए। और आपको और भी इंफॉर्मेशन समय पे लेनी है तो आप टेलीग्राम पे ज़रूर जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी देख लीजिए, स्टेनोग्राफर की हमारी 18 नवंबर को स्टेनोग्राफर की हमारी 18 नवंबर को लगी हुई है टाइपिंग। और जो हमारी एसएससी की है वो 19 नवंबर को टाइपिंग लगी हुई है। तो चलिए हम आपको आगे नोटिस पढ़ाते हैं इसकी। इसमें जो भी डाउट हो टाइपिंग से रिलेटेड, बहुत लोग बैक स्पेस से रिलेटेड और भी फॉर्मेट पे बात कर रहे थे। तो देखिए मैं ये आप यही टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, दृष्टि द स्मार्ट, इसी में मिल जाएगी आपको। तो देखिए पहली बात तो ये आप जो डाउट था कि हमारी हिंदी में होगी या इंग्लिश में टाइपिंग होगी या दोनों में होगी, तो हिंदी और इंग्लिश है। तो मतलब आप हिंदी और इंग्लिश दोनों चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। कोई भी एक चूज़ कर सकते हैं। और इसमें लोगों का डाउट था कि मैंने इंग्लिश में पेपर अटैम्प्ट किया है तो मैं केवल इंग्लिश की दे पाऊँगा, या हिंदी में अटैम्प्ट किया है तो हिंदी के दे। ऐसा कुछ नहीं है, हिंदी में किया हो आपने चाहे इंग्लिश में किया हो, टाइपिंग आप अपने मन के हिसाब से चूज़ कर सकते हैं कि आप हिंदी में करना चाहते हैं कि इंग्लिश में, ठीक है। और टाइपिंग तो सभी को पता ही होगा कि हमारी इंग्लिश है 35 वर्ड पर मिनट और हमारी हिंदी है 30 वर्ड पर मिनट है। तो ये देखिए, और बाकी इसमें देखिए कितना आपको टाइप करना है। आपको 10 मिनट में 1750 वर्ड टाइप करने हैं इंग्लिश में, ठीक है। और हिंदी में हमारे आपको 1500 वर्ड टाइप करने हैं 10 मिनट के अंदर, ठीक है। और देखिए, हाँ, और मैंने 2 वीडियो इसके पहले ही बना चुका हूँ, सभी में मैंने बताया था कि आप मंगल इंस्क्रिप्ट फॉन्ट पे टाइपिंग करिए, क्योंकि एनटीए इस समय सारे एग्जामों में वही मांग रहा है। अगर आपने देखा होगा तो आपने स्टार्ट कर दिया होगा, लेकिन जिन्होंने दूसरे रिमिंगटन या किसी और में कर रहे थे तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, इतनी जल्दी आपकी कंप्लीट भी नहीं हो पाएगी। तो देखिए इसमें दूसरा डाउट आपका मंगल फॉन्ट मतलब फॉन्ट रिलेटेड था, तो मंगल इंस्क्रिप्टेड फॉन्ट पे टाइपिंग होगी हमारी, ठीक है। और देखिए ये हमारा, और जो हमारा ये डाउट था कि पेज में होगा कि ऑनलाइन होगा, तो ऑन स्क्रीन होगा। ऑन स्क्रीन हमारा टाइपिंग होगी और बगल में आपके क्लॉक काउंटर भी चलेगा, ठीक है। मतलब टाइम रिड्यूस होता हुआ आपको दिखेगा। पैसेज फॉर्मेट क्या होगा, मतलब आपको, तो मैं आपको पूरा बता देता हूँ कैसा आता है, एनटीए कैसा देता है। तो इस तरह आपकी ये स्क्रीन रहेगी। इतने में आपका ये इतने पोर्शन में आपका पूरा पैराग्राफ लिखा हुआ होगा और यहाँ से आपको टाइप करना होगा, ठीक है। और यहाँ पर आपके A+ और A- लिखा होगा, जिससे आप क्या कर सकते हो, आप उसका मतलब जो हमारे वर्ड है उसको बड़ा भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो। और वो लोग इतना फिक्स पैसेज देते हैं कि आपको स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इसी में पूरा पैसेज आ जाएगा। लेकिन अगर आप ये बड़ा करते हो तो आपको फिर स्क्रॉल करने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। और छोटे करने की तो इसकी ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी इतना छोटा रहता है, ठीक है।
तो आप मेरे हिसाब से इसको A+ मतलब कुछ मत करिएगा, जिस तरह पैसेज दिया उसी तरह में टाइप करिएगा, तो आपको स्क्रॉलिंग वाला सिस्टम ख़त्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये इस तरह रहता है उसका पेपर। और देखिए, और बैक स्पेस की बात थी, तो हमारा बैक स्पेस अलाउ होगा। कैंडिडेट हैज़ द ऑप्शन टू प्रेस बैक स्पेस। ठीक है, ऑप्शन रहेगा आपको। हाउ एवर द टाइमर विल काउंट द टाइम इलैप्स यूजिंग बैक स्पेस की, मतलब इसका मतलब है जो आप बैक स्पेस की करोगे तो उस पर जो समय लगेगा वो भी आपका काउंट होगा। हाँ, तो वो तो होगा ही। और मैं आपको टाइपिंग से रिलेटेड सारी बातें बताऊंगा कि उस मतलब एग्ज़ाम हॉल में कैसा प्रेशर रहता है, कैसे आपको टाइपिंग करनी चाहिए, सब बताऊंगा। मैंने भी कई बार टाइपिंग क्लियर की हुई है। तो चलिए हम आपको बताते हैं आगे। तो ये है, और आपको हाँ एक प्रैक्टिस, पहले आपको प्रैक्टिस वर्जन मिलेगा कि आप उसमें प्रैक्टिस कर सकते हो। आप अपने कीबोर्ड को चेक कर सकते हो। उसमें एक पैसेज रहता है, द डॉग जंप अपॉन द फॉक्स, ऐसे ही कुछ रहता है। उसमें सारे आपके A to Z सारे वर्ड आते हैं। तो आप उसके कीबोर्ड के सारे कीज चेक कर सकते हो उस पैसेज से। ठीक है, तो आप पहले अपना कीबोर्ड ज़रूर चेक कर लीजिएगा। कीबोर्ड का बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है उसमें। अब क्या है कि मतलब बिफोर लॉगिन कैंडिडेट आर एडवाइज टू चेक ऑल की, है ना, वही चीज़ कि आप अपनी की चेक कर लीजिए लॉगिन से पहले। अगर आपने जैसे कोई कॉपी किया, अगर कॉपी करके पेस्ट करने वाला सिस्टम है, तो हेल्प अदर्स यू विल डिस्क्वालीफाई कर दी जाओगे। इतना टाइम ही नहीं रहता है कोई कॉपी करेगा, है ना। यू आर नॉट अलाउड, ये सब तो उसकी इंस्ट्रक्शन है कि क्या क्या नहीं ले जाना। और बैक स्पेस के देख लीजिए, आपको सिंगल बैक स्पेस देना है। ठीक है, डबल बैक स्पेस देंगे तो वो शायद आपकी एरर में काउंट हो जाए। अब देखिए, एरर से रिलेटेड इन्होंने दिया हुआ है कि मतलब कैसे आपकी एरर ट्रीट की जाएगी। तो तो अगर आपने, तो देखिए लेफ्ट आउट वर्ड मतलब आपने कोई वर्ड छोड़ दिया है, आपने स्पेलिंग में कोई एरर कर दी है। जैसे आपको ये विल लिखा है और आपने कुछ भी कर दिया है, मतलब ई वेल लिख दिया है, तो ये भी आपकी एरर में काउंट होगी और ये आपकी फुल एरर, फुल मिस्टेक ट्रीट की जाएगी। ठीक है, पैराग्राफ, इन पैराग्राफिंग एरर मतलब पैराग्राफ में आपने एरर कर दिया। एंड पंचुएशन मतलब आप कॉमा लगाना भूल गए, या फिर पहला वर्ड जैसे जिसमें बड़ा है तो बड़े में लिखना चाहिए, और या फिर आप फुल स्टॉप लगाना भूल गए, या फिर कोई भी मतलब जो भी साइन आया उसको भूल गए, तो ये पंचुएशन के अंतर्गत आता है। तो ये भी हमारा फुल मिस्टेक के अंतर्गत आएगा। और तीसरा पॉइंट है टाइपिंग ऑफ लेटर्स वर्ड्स कैरेक्टर्स सिंबल, मतलब ये सब हैं। अगर ये सब अगर आपने टाइप इसमें कोई भी गलती किया तो वो फुल मिस्टेक काउंट होगा। और जैसा कि आपको पहले ही बता चुके हैं कि 5 जो हमारा 5 की स्ट्रोक्स होगा वो एक वर्ड माना जाएगा। ठीक है, एक वर्ड माना जाएगा, और इसमें हमारा स्पेस भी काउंट रहता है। ठीक है, स्पेस भी काउंट रहता है। और मैं आपको और भी चीज़ें बताऊंगा टाइपिंग से रिलेटेड, तो आप जुड़े ज़रूर रहिएगा। आप कमेंट में बताइएगा अपनी क्वेरी क्या क्या है, मैं सब कुछ क्लियर कर दूंगा, और जो भी थोड़ा बहुत बचा होगा। ठीक है, तो आपको इस तरह करना। टाइपिंग स्पीड बी काउंट टू बी काउंट नंबर ऑफ करेक्टर वर्ड टाइप्ड डिवाइड बाय, मतलब आपके पहले तो 5 की स्टॉक को एक वर्ड मानेंगे। ठीक है, एक वर्ड मान लेंगे, फिर आपने जितने वर्ड टाइप किए होंगे उसको 10 से डिवाइड कर देंगे, तो आपकी स्पीड निकल रहेगी। ठीक है, बस इतना था। तो अब हम ऐसे स्टेनोग्राफर का देखते हैं। उसमें टाइपिंग से रिलेटेड तो सब यही चीज़ है। ये देखिए, तो हमारा ये देखिए इसमें सेम मतलब टाइपिंग से रिलेटेड तो वही रहेगा। आप हिंदी और इंग्लिश कोई भी चूज़ कर सकते हैं, उससे रिलेटेड वही रहेगा, और आपको 10 मिनट दिया जाएगा। आपका देखिए इसमें क्या होगा, हिंदी और इंग्लिश किसी में भी आपकी जो स्टेनो की स्पीड मांगी गई 80 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। और देख लीजिए डाउट अपना कि हिंदी और इंग्लिश है, मतलब आप जिसमें आपने भरा होगा फॉर्म में तो वो आपको दिया जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको 50 मिनट दिए जाएंगे, इसमें 65 मिनट दिए जाएंगे। ठीक है,
तो टाइपिंग मतलब वो आपको जो स्किल टेस्ट होगा आपकी 80 वर्ड पर मिनट स्पीड के हिसाब से स्टेनोग्राफर, तो उसमें आपको इतना टाइम दिया जाएगा और हिंदी वाले में इतना टाइम दिया जाएगा, मतलब 50 और 65 मिनट। और जो हमारे PWBD वाले कैंडिडेट हैं उनको हमारा एक्स्ट्रा समय दिया जाएगा, उनको इंग्लिश में 70 दिया जाएगा और हिंदी में 90 मिनट दिया जाएगा। ठीक है, इसमें हाँ, और इसमें देख लीजिए आप लोग, इसमें टाइपिंग टेस्ट तो सेम है, मंगल फॉन्ट इसमें भी मांगा हुआ है, मंगल इंस्क्रिप्ट। ठीक है, मंगल इंस्क्रिप्ट हो गया। और मिस्टेक देख लीजिए स्टेनोग्राफर में जो हमारा क्वालिफाइंग नेचर का है, तो इसमें मिस्टेक कितनी हुई है, मतलब UR में 7% मिस्टेक तक माफ़ है, और हमारी अदर जो कैटेगरी है रिजर्व कैटेगरी है सभी में 10% मिस्टेक माफ़ है। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा, मिस्टेक आपको बहुत देख के चलना है कि 7% से ज़्यादा मिस्टेक नहीं होनी चाहिए, और अदर कैटेगरी में हमारी 10% से ज़्यादा मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। और सेम ये सब तो आपका सेम उसी की तरह है जो मैंने आपको बताया था, बैक स्पेस और ये सब सेम है। तो ये सब मैं पहले ही बता चुका हूँ। तो आप बाकी आपको और भी जो क्वेरी हो टाइपिंग रिलेटेड कि कैसे क्या करना चाहिए, कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ओके, थैंक यू।